الرحمن الرحيم، مالك يا الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. درود بجلال محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين. قال الله تعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. درود بھیجے گا محمد وعلى محمد. پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کا ماننے والا، ان کا چاہنے والا قرار دیا. شب شب وفات ہے، شب وفات پر اہل بیت کے گھرانہ آج عزا میں ہے. اپنے امام کے حضور اس عزا کے موقع پر پیغام عزا بھیجنے کے لیے، تسلیت کا پیغام بھیجنے کے لیے، اور بالاخص ام الائمہ سیدہ طاہرہ کو ان کے والدہ کی تسلیت پیش کرنے کے لیے آواز بلند درود بھیجیں محمد وعلی محمد. پروردگار عالم نے دین مبین ہماری اور آپ کی ہدایت کے لیے ارسال فرمایا ہے، اور کل آپ کی خدمت میں عرض ہوا کہ ہمیں اس بات کو اچھی طرح سمجھنا ہوگا کہ اس دین مبین نے ہمیں کیا دینا ہے اور ہم سے کیا مطالبہ کر رہا ہے. ظاہر ہے کہ دنیا کے اندر دین کے ماننے والے کم نہیں ہیں. اگر دین اسلام کے ماننے والے مثال کے طور پر تقریباً 1.5 ارب لوگ ہیں، دین عیسائیت کے ماننے والے بھی کئی ارب لوگ ہیں، ہندوازم کے ماننے والے بھی بہت سارے لوگ ہیں، لیکن اسلام میں اور دوسرے ادیان کے اندر جو بنیادی ترین فرق ہے وہ یہ کہ، اور دوسرے ادیان کی روح بھی وہ نہیں تھی جو اس وقت ہے، کم سے کم جو ظاہر ہے اس کے مقابلے میں، دین اسلام لفظ پر نہیں ہے، دین اسلام اسپرٹ اور روح پر ہے. اگر میں اور آپ صبح سے لے کر شام تک کھڑے ہو کر کہتے رہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، شاید ایک تکبیر کا ثواب بھی نہ ملے، لیکن اگر ایک دفعہ کھڑے ہو کر دل کو اللہ کی عظمت کے سامنے جھکا کر کہیں اللہ اکبر، اس کا ثواب اس پورے دن کی تکبیر پر بھاری پڑ جائے گا. دین میں روح ہے، دین بے جان نہیں ہے، بے روح نہیں ہے. کل آپ کی خدمت میں عرض ہوا ہم لوگوں کے ساتھ جو مشکل ہے وہ یہ کہ ہم بے جان روح سے ڈیل کر رہے ہیں، بے جان دین کے ساتھ. یعنی ہم نے دین کو کچھ ایسا سمجھ لیا جیسے روح نہ بھی ہو تب بھی کوئی مشکل نہیں ہے، یہ دین پھر بھی ہے، اور یہ ہماری غلطیوں میں سے ایک غلطی ہے. اگر میں نماز پڑھ رہا ہوں اس نماز کے اندر روح نہیں ہے، نماز کی روح خضوع اور خشوع ہے، اگر وہ نہیں ہے تو یہ نماز فائدہ نہیں دے گی. ہاں، واجب کو ٹالنے کے لیے کافی ہے، میں نے اپنے دل کو مطمئن کر لیا کہ ٹھیک ہے میں نے واجب پڑھ لیا ہے، واجب ٹل گیا ہے، واجب ٹل گیا، لیکن یہ نماز نہیں ہے. چونکہ نماز نہیں ہے لہذا نہ یہ برائی سے روکتی ہے نہ یہ فحشا سے روکتی ہے.
अब हमें क्या करना होगा, ये कि दीन को उसकी रूह के साथ अमल में लाएं। आप और मैं मिसाल के तौर पर अपने ज़िंदगी के शेड्यूल के अंदर जितना भी दीन के नाम पर काम कर रहे हैं उसमें तवज्जो दें। बदकिस्मती से चूँकि हम लोगों के लिए ज़ाहिर पर अमल करना आसान होता है और बातिन पर तवज्जो देना हमेशा मुश्किल होता है, तो इंसान की फितरत यह है कि वह ज़ाहिर का सहारा लेता है, ज़ाहिर का सहारा लेकर अपने आप को मुतमईन कर लेता है। एक मिसाल मैंने आपको नमाज की अर्ज़ की, एक मिसाल इन्फाक की अर्ज़ करता हूँ आपकी खिदमत में। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इससे पहले कि मैं ये मिसाल अर्ज़ करूँ, हमेशा इस बात पे तवज्जो फरमाइएगा कि ये दीन दो तरीक़े से अमल में लाया जा सकता है, ज़ाहिर में और बातिन में। ज़ाहिर में होना मुझे और आपको धोखा ना दे। जो रिवायात हमारे पास मौजूद हैं जिसमें आखिरी ज़माने के दीन को बयान किया गया है, और आखिरी ज़माने का दीन वो दीन है जो बदतरीन दीन है, चूँकि एक तरफ़ से हमें रिवायत कह रही है कि यमलाउल अर्ज़ा क़िस्तन व अदला कमा मौला ज़ुल्मन व जौरा, कि वो ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देंगे जैसे कि वो ज़ुल्म जौर से भरी होगी। फिर फरमा रहे हैं आखिरुज़्ज़माने में दीन ऐसा होगा, इसका मतलब है कोई ये ना सोचे उस आखिरुज़्ज़मान में दीन नहीं होगा। नहीं, दीन होगा, ख़राब दीन होगा, अच्छा दीन नहीं होगा। कोई ये ना समझे जब इमाम तशरीफ़ ला रहे होंगे तो मसाजिद ख़त्म हो चुकी होंगी, नहीं होंगी, नहीं होंगी, बहुत बड़ी होंगी, असर नहीं होगा। किसी रिवायत में ऐसा नहीं लिखा है कि जब इमाम तशरीफ़ लाएंगे तो जुल्म होगा, इसका मतलब ये कि दीन ख़त्म हो गया होगा, मस्जिदें नहीं होंगी, लोग नमाजें नहीं पढ़ रहे होंगे, कुछ नहीं होगा। नहीं, सब कुछ होगा, सिर्फ एक मुश्किल के साथ, सब होगा, बेरूह होगा, रूह नहीं होगी। रूह दीन क्या है? रूह दीन अल्लाह की बंदगी है, अपने आप को तस्लीम करना है खुदा तआला के सामने। इन्फाक, किसी अच्छे काम के अंदर पैसा खर्च करना, इसकी रूह क्या है? इस इन्फाक की रूह बंदगी और अल्लाह की मालिकियत का एतराफ है। यानी अगर आप कहीं पर गए अल्लाह के नाम पर कोई अच्छा काम करने की कोशिश कर रहे हैं, इसकी एक रूह है। रूह यह है कि पहले आप एतराफ करें कि ये पैसा आपका नहीं है, ये खुदा का है। पहले आप ये एतराफ करें। अगर मैं और आप अपनी ज़िंदगी में सोचे हुए हैं कि नहीं, पैसा मेरा है, मैं अपने पैसे में से ये दे रहा हूँ, अब ये इन्फाक कबूल नहीं है। असल असास इस्लाम कबूल नहीं किया अभी। क्या है असल असास? फरमाता है लहू माफिस समावाती वल अर्ज, जो कुछ ज़मीन व आसमान में है वो सब उसी का ही है। पहले आप इस असल को कबूल करें। लिहाजा कुरान करीम जहाँ कहीं दावत देता है कि इन्फाक करो, फरमाता है उस रिस्क में से दो जो हमने तुम्हें दिया है, उसमें से अल्लाह की राह में दो जिसमें हमने तुम्हें जानशीन बनाया हुआ है। अब अगर मेरे जहन के अंदर यह है कि मालिक मैं हूं और मैं इन्फाक कर रहा हूं, मैं आपको अर्ज कर रहा हूं इस इन्फाक का कोई फायदा नहीं होगा। इन्फाक का काम यह था, पैसे देने का काम यह था कि पहले एतराफ़ ले ले कि ये मेरा नहीं है, अल्लाह का है। चूंकि अल्लाह का है तो अब मेरे हाथ में रहे या दूसरे के हाथ में रहे, मेरे लिए बेहतर है दूसरे को दे दूँ, चूंकि ये क़यामत के दिन मुझे ज्यादा होकर पहुँचा देगा। ये इन्फाक की रूह है। अब अगर इन्फाक करने वाला इस रूह को नहीं समझ पाया है, समझ रहा है पैसा मेरा है, मेरी मर्जी जहाँ कहीं बिछाऊँ खर्च करूँ, अब इसकी निशानियाँ भी हैं। इसकी निशानी क्या है? हमेशा इन्फाक करने वाला अगर खुदा ने मुताल का माल समझ के इन्फाक कर रहा है, सिर्फ एक जगह सोचेगा कहाँ खुदा खुश है वहाँ इन्फाक करेगा। इसके इन्फाक में और ज़ाती ज़िंदगी में बैलेंस होगा। ऐसा नहीं होगा इन्फाक 1% करेगा, ज़ाती ज़िंदगी 50% खर्च कर रहा होगा। इन्फाक में और ज़ाती ज़िंदगी में बैलेंस रखिएगा। इन तमाम चीज़ों के साथ इन्फाक कबूल होगा। अच्छा, इनके साथ नहीं हुआ तो क्या होगा? एक रिवायत है मेरे पास, अजीब रिवायत, देखा आखिरुज़्ज़मा में जो पैसा लेगा उसे देने वाले से ज़्यादा अजर मिल रहा होगा। आखिरुज़्ज़मा में जो पैसा ले रहा होगा उसे देने वाले से ज़्यादा अजर मिल रहा होगा। क्यों? लेने वाला ये सोच के लेगा ये खुदा है जो मुझे दिलवा रहा है, और देने वाला ये सोच रहा होगा ये मैं हूं जो दे रहा हूं। उसको इस फिक्र की वजह से कि वो तौहीदी फिक्र रखता है उसे जजा मिलेगी, और देने वाले को कुछ नहीं मिलेगा चूंकि फिक्र तौहीदी नहीं है, फिक्र अपने महवर पर है। ये दीन की रूह है। कल आपकी खिदमत में अर्ज हो रहा था कि दीन के अंदर मजा कैसे लिया जाए। इबादत करते हैं मजा नहीं आता, गुनाह करते हैं मज़ा ज़्यादा आता है,
जबकि वो लोग जो इबादत करने वाले हैं अगर उनको मज़ा ना आ रहा होता तो रात रात भर इबादतें कैसे कर रहे हैं। हमें चार रकत में मज़ा नहीं आता, उसको हज़ार रकत में मज़ा आ रहा है। इसका मतलब ये हमारी इबादत में कोई कमी है, जो उसकी इबादत के अंदर वो चीज़ ज़्यादा है, उसको मज़ा आता है हमें मज़ा नहीं आता। वो इबादत करता है ऐसे लगता है जैसे इसकी रूह तक इबादत में डूबी हुई है। नऊज़ु बिल्लाह, हम इबादत करते हैं तो साफ लग रहा होता है कि रूह के साथ नहीं है, कोई कमी है ज़ाहिर के अंदर। ये वो तमाम चीज़ें हैं। अब आप अपने दीन को रूह के साथ पलटाना शुरू कर दीजिए, इसकी बुनियादों के ऊपर काम करना शुरू कर दें। और एक जुमले में अर्ज़ करूँगा, दीन की हिकमतों के ऊपर गौर करते चले जाइए, खुद ब खुद मेरा और आपका दरवाज़ा दीन की रूह की तरफ पहुँचना शुरू हो जाएगा। इस जुमले की थोड़ी सी तशरीह अर्ज़ करूँगा, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। कल इसकी इब्तदा में कुछ जुमलात अर्ज हुए थे, आप वज़ू कर रहे हैं, वज़ू की हिकमत सोचिए, वज़ू के आमाल क्या याद दिलाने के लिए हैं इसको सोचिए, अपने उस वज़ू को अहमियत दीजिए जिसमें वो कुछ याद आए जो खुदा याद दिलाना चाह रहा है, और जिस वज़ू में वो याद नहीं आ रहा इसका मतलब है इस वज़ू की अहमियत नहीं है, इस वज़ू का असर नहीं है। आपकी उस नमाज की अहमियत है जिसमें आपको वो याद आ जाए जो नमाज याद दिलाना चाह रही है। नमाज क्या याद दिलाना चाह रही है? नमाज आपको बंदगी याद दिलाना चाह रही है, रोज़े महशर याद दिलाना चाह रही है, अल्लाह का होना याद दिलाना चाह रही है, अल्लाह की अजमत, ये सब चीज़ें आपको याद आ रही हैं इसका मतलब है नमाज कबूल है। इस नमाज के नतीजे में आपके सामने लज्जत का दरवाज़ा खुलेगा, इबादत की लज्जत का, जिसको खुदा ने तआला ने हदीस कुदसी के अंदर हलावत ताबीर किया, मेरी इबादत की मिठास। ये दरवाज़ा कब खुलेगा? जब मेरे और आपकी अकल पर हिकमतों के दरवाजे खुलेंगे। मसलन आप जब क़याम करने के लिए खड़े हुए, नमाज के अंदर क़याम के लिए खड़े हुए, आपको वाकई याद आए कि मैं खड़ा हूँ ऐसे जैसे एक मालिक के सामने बंदा खड़ा होता है, आप रुकू करने लगें, ये तमाम रिवायात के अंदर मौजूद है, रुकू करने लगें आपको यूं समझ में आए कि ये जो मैंने गर्दन निकाली हुई है इसलिए कि मेरी गर्दन अल्लाह की राह में कुर्बान होनी है। जब मैं और आप तकबीरा के लिए हाथ बुलंद करें तो ये सोचें खुदाया तू ही अजीम है, मैं हाथ उठाकर एतराफ करता हूं तू अजीम है। अब सोचिए हमने जिंदगी में कितनी तकबीर इसके साथ कही है, दिन भर 25 तकबीर कहते हैं, कोई एक तकबीर है जो ऐसी कही है? किस तकबीर में अजमत को सोचा है, किस रुकू में इस बात को सोचा है खुदा के सामने कुर्बान होना है? उसके बाद इसके पीछे असरार भी हैं। मसलन मौला से पूछा, मौला ये दो सजदे क्यों हैं? मैं ये रिवायत बहुत तकरार कर रहा हूं ताकि मुझे भी याद रहे और सुनने वालों के लिए मुफीद हो जाए। फरमाया मौला ये दो सजदे क्यों हैं? फरमाया ये दो सजदों में से पहला सजदा जमीन में आने से पहले का है कि तुम उस जमाने में खुदा ने मताल की अजमत का एतराफ करो जब तुम पैदा भी नहीं हुए थे। उसके बाद ये जो दो सजदों में उठे, ये जो बैठे और बैठकर तुमने कहा अस्तग़फिरुल्लाह, ये दुनिया की जिंदगी के लिए कहा अस्तग़फिरुल्लाह, चूंकि इसमें गफलत ही गफलत है। उठे कहा अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व तूब इलैह, गोया आपने दुनिया की जिंदगी के लिए कहा अस्तग़फिरुल्लाह, खुदा यहाँ पर हमने वो नहीं किया जो हमें करना चाहिए था। उसके बाद फिर सजदे में गए, फरमाए ये फिर सजदे में जाना ऐसे ही जैसे तुम मरने के बाद कब्र में उतार दिए गए हो। अब कहो सुभान रब्बी अलआला व बिहम्दिह, इससे तुम्हारे ये तमाम अदवार मुनव्वर होना शुरू हो जाएंगे। अब जरा सोचिए हमारी कौन सी नमाज इन तफसीलात के साथ है, किस नमाज में हमने इन तफसीलात को सोचा? चलिए अभी तक नहीं सोचा था, अब शुरू कर लें। अब अपना एक स्टैंडर्ड बना लेते हैं, काश हम लोग ये बना पाएं और इन पर अमल कर पाएं, सुनने पर और कहने पर इक्तफा ना करें मेरे जैसा आदमी सिर्फ कह रहा हो। अब हम ये सोच लें अब जो नमाज पढ़ेंगे उनमें कुछ स्टैंडर्ड्स लेकर आएंगे। पहला स्टैंडर्ड खुजू खुशू और आंखों में आंसू लाएंगे, खुजू और खुशू होगा आंखों में आंसू खुद ब खुद आएंगे। नमाज के अंदर इन आमाल पर तवज्जो देंगे, जब खड़े होंगे तो सोचेंगे खुदा की बारगाह में उसका बंदा खड़ा है, मैदान हशर के अंदर हिसाब देने के लिए खड़ा हूँ। रुकू करेंगे तो सोचेंगे अल्लाह के बंदे हैं, गर्दन तक कटाने को तैयार हैं। काश हम लोग ये सोचना शुरू कर दें, अगर ये सोचेंगे तो क्या होगा, अगली दुनिया के दरवाजे हम पर खुलना शुरू हो जाएंगे।
हमारे इल्म के अंदर कसरत से इजाफा होना शुरू हो जाएगा, ना वो इल्म जो किताबों से पहुंचता है, वो खास इल्म जो खुदा अपने बंदों को देना चाहता है, उन उलूम तक हमारी दस्तरसी होना शुरू हो जाएगी अगर हम इन हिकमतों और मसलहतों के ऊपर सोचना शुरू कर दें। ये बेरूह और बारूह नमाज का फर्क है। इसी तरह पूरी जिंदगी के अंदर सोचना शुरू कर दीजिए आप, तो आप फौरन बेरूह और बारूह दीन का फर्क देखना शुरू कर देंगे। एक बेरूह दीन है और एक वो है जिसके अंदर जान है। आप मिसाल के तौर पर आज बीबी की याद के लिए आप यहां तशरीफ फरमाएं, इस याद में एक रूह है और इसमें एक वो याद है जो बेरूह है। जिस याद में रूह है वो क्या है? वो ये है कि आप उनको अपना मुक्तदा कह रहे हैं, आप उनको अपना पेशवा कह रहे हैं, आप उनकी सीरत को आइडियल सीरत कह रहे हैं। कितने लोग हैं जो उस सीरत पे अमल करेंगे? कितने लोग हैं जो उनकी तरह कुर्बानी देंगे? चलो उनकी तरह नहीं, निस्फ उनकी तरह। ये बारूह जिक्र है कि आपने उनका जिक्र किया, उनकी जिंदगी का जायजा लिया, अपनी जिंदगी में सोचा मैं आज उनका मानने वाला शबे वफात यहां पर मौजूद हूं, उनकी जिंदगी से क्या सीखता हूं, जो मैं सीखूं उस पर अमल शुरू करूं। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, अपने लिए भी अर्ज कर रहा हूं, वो ये कि भाई हम लोग कब तक दीन सीखेंगे, अमल कब शुरू होगा? बरसों बीत गए हमें दीन सीखते सीखते, अभी भी हम कह रहे हैं हम सीख रहे हैं। वाकई सीखने का अमल तो हमेशा रहेगा, लेकिन मसला यह कि अमल कब शुरू होगा? आज कोई पहली दफा बीबी खदीजा के नाम पर बैठे हैं कि जिन्होंने अपने माल को, अपनी जान, अपनी इस वाकई अपने माशरे में मकाम को रसूलुल्लाह के लिए कुर्बान किया, कि लोग आके उनके ऊपर तंज करते थे कि अरे खदीजा क्या कुरैश के यतीम के सिवा तुम्हें कोई नहीं मिला था शादी करने के लिए? उन्होंने कबूल किया। किन सुन्नतों को जिंदा किया उन्होंने? एक यतीम से शादी कर ली, माशरे में उनका रेपुटेशन था, सोसाइटी में उनका एक मकाम था, सोसाइटी का हर बड़ा आदमी उनसे शादी करने के लिए तैयार था। क्यों आई उन्होंने एक यतीम से शादी की? किन स्टैंडर्ड्स की बुनियाद पर? उन स्टैंडर्ड्स में से किसको हमने जिंदा किया? फिर उनकी पूरी जिंदगी कि वो मक्का की अमीर तरीन खातून थी और जब रसूल अल्लाह की वफात हुई तो उनकी साहिबजादी के पास एक टुकड़ा भी नहीं था। ये दौलत कहां गई? आज तक हमारे खुद दोस्त अहबाब, एक दोस्त ने बीबी की हयात तैयबा के ऊपर पीएचडी किया कराची यूनिवर्सिटी से, कहने लगा इतना सख्त है रिसोर्सेज के अंदर ये ढूंढना कि पैसा दिया किसको है, इतनी खामोशी से दिया है। पूरी दुनिया जानती है मक्के में उनसे ज्यादा साहिब सरबत कोई नहीं था। पूरी दुनिया जानती है कि जब इंतकाल हुआ है तो उनकी इर्स से बीबी सैयदा ताहिरा को कुछ नहीं मिला है, पैसा खत्म हो गया। कहां गया पैसा? पूरी दुनिया जानती है उन्होंने अपने ऊपर खर्च नहीं किया है, उन्होंने अपने लिए कोई सरमायाकारी नहीं की है। पूरी दुनिया इन तमाम बातों को जानती है, लेकिन अगर हम ढूंढना शुरू करें और हम ये ढूंढेंगे किन गरीबों को पैसा दिया, हम ढूंढ नहीं पा रहे। क्यों नहीं ढूंढ पा रहे हैं? इतनी खामोशी से दिया है, पता नहीं चल पा रहा किसको दिया है। तारीख के मुहर्रिकीन चाहिए, मुहक्किकीन चाहिए, जो ढूंढ के बताएंगे बीबी ने पैसा दिया किसको है। चंद लोगों के नाम समझ में आते हैं कि हाँ उनको दिया है, लेकिन कसरत के साथ पता नहीं चलता। एक हम है 50 रुपए डोनेशन के बाद अपने नाम पर ऐलान करवाते हैं आज की फातिहा उसकी तरफ से थी। ये खदीजा की सीरत है? इसमें से कौन सी चीज बीबी खदीजा की रूह पर है? ये लिखवाते हैं कि ये मैंने बनवाया था, ये मैंने अपने बाप के नाम पे बनवाया था, बीबी ने क्यों नहीं कर लिया फिर? ये हम लोग किसको धोखा दे रहे हैं, किसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं? अच्छा ये दो और दो चार की तरह बातें हैं, ऐसे नहीं कि मेरे जैसा हकीर तालिबिल्म आज उसके दिमाग में आई ये बात कि भाई ये सब सही नहीं हो रहा है। हम सबको पता है कि इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रही है। किस तरह नाम लेने से नहीं फैलती है जिक्र अल्लाह के नजदीक, ये हम लोगों को सोच देना चाहिए। आखिर कब सोचेंगे? मुझे समझ में नहीं आता। इतना हम अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम के आलीशान स्टैंडर्ड का तस्करा करते हैं, उनका मेयार ये था, उनका मेयार ये था। ये मेयारात हमारे अंदर कब आएंगे? वो जो बीबी का खुलूस था जिसमें आज तक हमें पता नहीं चल पा रहा कि दौलत कहां गई, ये खुलूस हमें कब आएगा? एक मोहल्ले के अंदर, कराची के एक मोहल्ले के अंदर, आप ही जैसे दोस्त अहबाब का एक इमाम बारगा बड़ा मशहूर, नाम लूंगा तो बाद में इतना चढ़ जाएंगे कि फिर मेरी शक्ल से ही परेशान होना शुरू हो जाएंगे। उधर
इतनी लंबी लंबी सूरह फातिहा की फहरिस्त जिसकी कोई हद नहीं। मैंने कहा बंदगाने खुदा, अल्लाह का कौन सा फरिश्ता है जो मेरे लाउड स्पीकर को सुनकर सवाब लिखता है? भाई अगर तुमने कुछ पैसा दिया है जो इस फातिहे में शरीक हुए हो, इस अमल के अंदर शरीक हुए हो, इस नजर न्याज के अंदर शरीक हो, जरूरी अनाउंसमेंट हो। इंतजामिया ने क्या कहा? कहा मौलाना साहब अगर हमने इनके मरहूमिन का नाम नहीं दिया तो ये पैसे भी नहीं देंगे। फिर यकीन माने उसने गिनवाया, कहने गए आपने करवाया, उसके नतीजे में इतने पैसे कम हो गए, पिछली दफा इतने मिले थे। सही है, ये खुलूस है। इसके ऊपर कौन बोलेगा? हर मौलवी बोने से पहले सोचेगा कि यार अगर ये बोल दिया ना तो सारे डोनर तो मेरे मुखालिफ वैसे ही हो जाएंगे। भाई किसको धोखा दे रहे हैं? ये दीन नहीं है, ये खुलूस नहीं है, इससे दीन नहीं फैलेगा, इससे ये दीन हम लोगों के दरमियान सिमटता चला जाएगा, इससे दीन नहीं फैलेगा। दीन ने खुलूस से फैलना है, और जब हम और आप खुलूस से आकर काम करना शुरू करेंगे तब इस दीन का असर भी होगा। अभी मैं किसी जगह वहाँ दूसरे मामले के अंदर अर्ज कर रहा था, सूरह सबा की आय करीमा के अंदर, उसमें लिखा कि खुदा ने मुताल फत्ता है, कयामत के दिन फैसले करेगा, बताएगा क्या हक है क्या बातिल है। सिर्फ ये हक व बातिल नहीं होगा कि जो काफिर थे वो गलत थे, जो नबूवत के मानने वाले थे वो सही थे, जो इमामत के मानने वाले सही थे। ये भी सवाल होगा तुम इमामत के मानने वाले, तुम्हारी हरकतों की वजह से लोग इमामत से दूर हो गए, इसका जवाब दो। अब तुम अमीरुल मोमिनीन के मानने वाले, तुमने दूसरों को इंसान नहीं समझा, तुम्हारी वजह से लोग अमीरुल मोमिनीन के नाम से दूर हो गए, जवाब दो। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, आप खुद जाके अपनी तारीख का मुशाहिदा फरमाइए। हमने शियत को फैलाने के बहुत सारे मौके सिर्फ अपनी अनानियत की वजह से जाया किए। अब पता नहीं ये रिकॉर्ड हो रहा है नहीं हो रहा है, बेहतर होता कि रिकॉर्ड ही ना हो, लेकिन मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं हमने मौके जाया किए। अफ्रीका के बहुत सारे मुल्कों में हम शियत फैला सकते थे, हमने वक्त जाया किया है और अभी भी वक्त जाया कर रहे हैं कई जगहों के ऊपर, इस वजह से कि हम उनको अपने बराबरी के काबिल नहीं समझ रहे। यह अमीरुल मोमिनीन की सीरत है, ये सैयदा ताहिरा की सीरत है। अपनी इमाम बारगाहों के बाहर लिखते हैं कि यहां पर ब्लैक्स का दाखला मना है, ये सीरत है? आप कहेंगे नहीं लिखा है, मैंने अपनी आंखों से देखा है, ये सीरत है? इसके बाद शियत फैलेगी, और अगर ये लोग हमारे इस किरदार को देखकर दीन इस्लाम से दूर हो गए तो हम क़यामत के दिन जवाब दे सकेंगे? कहां है इज़्ज़त मोहतरम? इस्लाम को समझें, इस्लाम रूह के साथ है, इस्लाम जाहिर के साथ नहीं है। इस्लाम में जाहिर से कुछ नहीं फैल सकेगा, अगर जाहिर से फैल सकता होता ना तो शाह फैसल मस्जिद से बहुत कुछ फैल जाता, क्योंकि बहुत बड़ी मस्जिद थी, उससे कुछ नहीं फैला। उसकी वजह यह कि इस्लाम सैयदा के झोंपड़े से फैल सकता है, उसमें खुलूस है। हमें और आपको उस खुलूस तक पहुंचना पड़ेगा इज़्ज़त मोहतरम। आप नमाज पढ़ रहे हैं उस तरह पढ़ें जिस तरह से अल्लाह चाहता है, आप अज़ादारी कर रहे हैं उस तरह से करें जिस तरह से खुदा चाहता है। पहली चीज़ खुलूस चाहता है, खुलूस को मद्देनजर रखिए। ये दीन बारूह दीन होगा, फिर ये दीन फैलेगा। और अगर ये नहीं हुआ, नाउज़ुबिल्लाह ताला, ऐसा ना हो कि मैं आपको किसी फहम वहम व गुमान में मुब्तला रखूँ कि नहीं जो भी करो सब सही है। नहीं, सब सही नहीं है, एक स्टैंडर्ड है उस तक लाना पड़ेगा फिर सही होगा, अगर उस स्टैंडर्ड से नीचे रहा फिर सही नहीं होगा, फिर असर नहीं देगा। बहुत अच्छी तरह सोचना पड़ेगा। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब इसके साथ एक और ख़तरनाक मसला भी है। कुरान करीम इरशाद फरमाता है इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनू अम्सालकुम। खुदा नुम्ता ने जुमला बिज़ाहिर अरबों से इरशाद फरमाया कि ए हिजाज की आराब, अगर तुमने इस नबी का साथ नहीं दिया, इन ततवल्लौ, अगर तुमने कमर फेर ली, तुमने इनका साथ नहीं दिया, यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, तुम्हारी जगह एक और कौम को लेकर आएगा, सुम्मा ला यकूनु अम्सालकुम, फिर वो लोग तुम्हारी तरह नहीं होंगे। इस जुमले का मफहूम क्या है? मफहूम यह है कि हम तुम्हें कुछ मौके के लिए, कुछ वक्त के लिए एक मौका दे रहे हैं, तुम उस मौके को इस्तेमाल करो, फजीलतों में आगे चले जाओ, मौके को इस्तेमाल करो, अपने वसाइल को इस्तेमाल करो,
अपनी ताकतों को इस्तेमाल करो, फजीलतों के मैदान में आगे बढ़ जाओ। अच्छा, अगर तुमने ये काम नहीं किया तो क्या होगा? खुदा ने मुताल ने फ़र्ज़ कर लेते हैं मुझे मौका दिया कि मैं मसलन इस मिंबर के ऊपर जाकर आपकी खिदमत में 40 मिनट अहले बैत अथार और रसूल खुदा के दीन के बारे में अर्ज़ करूं, एक मौका मिल गया। अगर कर लूं तो क्या होगा? फजीलत मिलेगी, मुबल्लिग़ दीन कहलाऊंगा, अल्लाह की दीवी फजीलतों को हासिल करूंगा। अगर नहीं करूंगा तो क्या होगा? आया अल्लाह का दीन मेरा मोहताज रहेगा? नहीं, अल्लाह का दीन मोहताज नहीं रहेगा। फिर आगे क्या होगा? मुझे सज़ा मिलेगी, नाऊज़ु बिल्लाह ताला, मैं इस मेंबर से महरूम हो जाऊंगा, मैं इस मेंबर से महरूम हो जाऊंगा। मुमकिन है कोई कारोबार करूंगा, मुमकिन है अपनी ज़िंदगी के अंदर कुछ और करूंगा, जिक्र अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम की दी हुई फजीलत से महरूम हो जाऊंगा, मेरी जगह कोई और आएगा, उसके सामने भी यही कानून होगा। अगर तुम करोगे तो सही, नहीं करोगे तो खुदा एक और कौम को लेकर आएगा, फिर वो तुम्हारी तरह नहीं होगी। मैं और आप भी इसी में शरीक। आज मेरे और आपके पास वक्त है, आज मेरे और आपके पास ताकत है, आप मेरे और आपके पास वसाइल हैं। ये तमाम के तमाम किस लिए? फरमाते हैं, तवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर तुम पीछे हट जाओगे तो मेरा दीन तुम्हारा मोहताज नहीं रहेगा, एक और कौम को लेकर आऊँगा, सुम्मा ला यकुनु अम्सालकुम, फिर तुम्हारी तरह नहीं होंगे, बेहतर होंगे तुमसे। ये हमारे सामने है, माह मुबारक रमज़ान की फजीलतें आपके सामने हैं। इस माह मुबारक रमज़ान को अपनी और मैं और आप अपनी इस्लाह के लिए इस्तेमाल कर लें, इसमें रूह तक पहुँचने की कोशिश कीजिए। माह मुबारक की रूह क्या है? चूँकि कल नमाज की और आज नमाज की रूह के बारे में मुख्तसर अर्ज़ हुआ, अब मैं खिदमत में माह मुबारक की रूह से मुख्तसर अर्ज़ कर दूँ। जितना इबादत के फ़लसफ़े पर, हिकमत पर तवज्जो देंगे, बरज़ख की दुनिया मेरे और आपके सामने खुलना शुरू हो जाएगी। हम वो कुछ देखने की कोशिश कर लेंगे इंशाअल्लाह ताला जो खुदा तआला हमें दिखाना चाहता है। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। रोज़े की हिकमत क्या है? कई चीज़ें इसमें तफसीलात में जाने की ज़रूरत नहीं है। रोज़े की वाज़ेह हिकमत यह है, हमें नफ्स पे कंट्रोल सिखाना चाहता है। बस एक वाज़ेह तरीन हिकमत, नफ्स पे कंट्रोल सिखाना चाहता है, चाहता है हमें कंट्रोल करना आ जाए। अब इसकी एक रूह है। रूह क्या है? आप सहर पे भी कंट्रोल करें, इफ्तारी पर भी कंट्रोल करें, बीच में सहर और इफ्तार के दरमियान, माह मुबारक रमज़ान के अय्याम के अंदर अपने आज़ा हत्या अपने अफकार के ऊपर कंट्रोल करें, अपने मिजाज के ऊपर कंट्रोल करें, अपनी ख्वाहिशात के ऊपर, अपने लाइफस्टाइल के ऊपर, इन सब पे कंट्रोल करें। अगर कंट्रोल कर रहे हैं, माह मुबारक रमज़ान में आप कामयाब हैं। और अगर नहीं है, जो आपकी आदतें वो अपनी जगह पर, मेरी आदतें अपनी जगह पर, जो गलत था वो गलत था, माह शाबान में भी था, शव्वाल में भी था, रमज़ान में इसलिए छोड़ दिया कि मैंने कहा चलो माह रमज़ान में छोड़ देता हूँ, बाकी जो गलत पहले करता था वो बाद में भी करता हूँ, जो मैं अच्छा काम पहले नहीं करता था वो शाबान में भी नहीं करता था, माह रमज़ान में भी नहीं करता था, या माह रमज़ान में करना शुरू किया तो शव्वाल में छोड़ दिया। ये माह मुबारक रमज़ान है, यही है माह मुबारक रमज़ान। अच्छा, अब हम लोग क्या कह रहे होते हैं? हम लोग कहते हैं नहीं, माह मुबारक रमज़ान हमने मनाया है, 30 दिन प्रोग्राम हुए हैं, हर रोज़ प्रोग्राम के अंदर गए, दुआओं का एक सेशन हुआ है, उन दुआओं के सेशन को भी अटेंड किया है, जो हो रहा था वो हम सब करते रहे, अल्हम्दुलिल्लाह माह मुबारक सही गुजर गया। टाइम गुजारने से सही नहीं गुजरेगा, ये देखना पड़ेगा तब्दीली क्या आई है, क्या तब्दील हुआ है। शाबान में मेरे अंदर 10 बुराइयाँ थीं, माह शव्वाल में वही 10 बुराइयाँ अभी भी हैं, इसका मतलब है कुछ तब्दील नहीं हुआ है। माह शाबान के अंदर कुछ अच्छाइयों के ख्वाब देख रहा था, काश मैं ये अच्छाइयाँ करूँ, माह रमज़ान में थोड़ी बहुत की, शव्वाल में आते आते फिर ख़त्म हो गया, इसका मतलब है कुछ तब्दील नहीं हुआ। एक तरफ से मैं और आप कह रहे हैं ये माह मुबारक रमज़ान वो है जिसमें एक साल का मुकद्दर लिखा गया है, अगर मेरे मुकद्दर में अच्छा लिखा गया है तो शव्वाल में फिर वो गायब क्यों हो गया? अभी आप खुद सोचो, मतलब मैंने माह मुबारक रमज़ान के अंदर नमाज शब शुरू की, शव्वाल में आते आते फिर ख़त्म हो गई, तो अगर शब कदर में मेरे मुकद्दर में लिख दिया गया था कि मैंने नमाज शब पढ़नी है तो फिर ये शव्वाल में ख़त्म क्यों हो गई? फिर इसका मतलब है कुछ तब्दील नहीं हुआ, एक महीने में कुछ मैंने प्रैक्टिसेस की हैं उनका टाइम ख़त्म हो गया, ये हुआ। अब हम और आप किस बात पर धोखा दें अपने आप को? यार मैंने तो हर रोज़ 1.5 घंटा 2 घंटा लगाया था, इस पर अपने आप को मुतमईन कर लें कि ये माह मुबारक रमज़ान था? नहीं, ये नहीं था, असल कुछ और थी, असल मुझे अपने आप को कंट्रोल करना था, मेरी बुराइयों को ख़त्म होना था, मेरी अच्छाइयों को आगे बढ़ना था,
जिस दिन मैं और आप इस फलसफे के ऊपर तवज्जो देते हुए माह मुबारक रमज़ान में दाखिल होंगे, उसका असर भी नसीब होगा, उसका असर नसीब होगा, हम और आप कामयाबी से अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम की संत कदम बढ़ाते हुए आगे बढ़ेंगे। जितना मैं और आप सही कदम बढ़ाएंगे, हमारी और आपकी मोहब्बतें भी उनके साथ बढ़ेंगी। क्यों? ये रिश्ता दो तरफा है, एक तरफा नहीं है, ये रिश्ता दो तरफ से है। अगर मैं अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम को चाहता हूँ, वो भी मुझे चाहते हैं। अगर वो मुझे चाहते हैं, उनकी नज़र इनायत पत्थर को सोना बना देती है, मुझे क्यों नहीं तब्दील किया फिर अब तक? या तो मैं कहता हूँ उनका हाथ ऐसा हाथ है कि वो पत्थर पे हाथ रखते हैं, सोना